हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम ब्यूटीफुल सा बिकनिक ब्लाउज का डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। बट गाइस उसके पहले अगर आप लोग मेरी चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए गाइस अब हम फिर वीडियो को तब शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ब्लाउज की लंबाई 13.5 लिया है। शोल्डर मैंने यहाँ पे 6 इंच और आर्म होल मैंने यहाँ पे 5.5 इंच लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे चेस्ट का चौड़ाई 8.5 इंच और 1.5 इंच एक्स्ट्रा लिया है। मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ और यहाँ नीचे से मैं 3.5 इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पे हम एक बॉक्स जैसा बना लेंगे। तो देखिए गाइस, इस बॉक्स पे अब हम इसको बोट नेक का शेप देंगे, बिल्कुल इस तरह से। अब गले की टोटल लंबाई मैं यहाँ पे 9.5 इंच ले रही हूँ और यहाँ से मैं 3 इंच ले रही हूँ। और गाइस यहाँ पे भी मैं एक बॉक्स बना लूंगी। अब देखिए मैं इस पर किस तरह का डिजाइन का शेप बना रही हूँ। तो देखिए अब मैं इसको अच्छी तरह से कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस, मैंने इसको बहुत ही अच्छी तरह से कटिंग कर लिया है। तो चलिए अब मैं मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे मेन फैब्रिक की भी बहुत अच्छी तरह से कटिंग कर लिया है। तो चलिए अब मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ।
गाइस हमारे यहाँ पे ब्यूटीफुल सा बोटनिक ब्लाउज का डिजाइन बनके एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिएगा। तो गाइस मिलते हैं किस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और राम राम।